केक ले लो केक जफर केक ले लो केक ये सब वैसे तुमको कुछ ना कुछ खाने हैं। अबे पेड़ा उधर तो नहीं जाते वाला है। पेटीज ले आओ अब केक इधर है या पेटीज ये ठीक। 15,000 के छोटे-छोटे 8,000 के जोलो कहाँ के बाबे जैसे देसी बताएंगे कहीं सऊदी के खाद्य लेंगे अपने क्या है ये बहुत जबरदस्त होते हैं बड़ा आइटम रहता है ठाकुर खत्ते आम लेकिन का अरे नाशपत्ती में बड़ी मिर्ची का है देखा नींबू छोटे फ्लावर से नींबू ना नाशपत्ती हजरत के पोसी पोसी आके साग सब्जी ले ली का साग सब्जी ले लो करिए जरा सा क्या ना मशगूल तो हमका खाली रख ले कि खत्ते ना अबे कहाँ दूध ले लो इनके लिए हाँ दूध